देखिए YouTube के अंदर कैटेगरी का तो कमी है नहीं, बहुत सारा कैटेगरी होती है दोस्तों। ऐसे में आज की वीडियोस के अंदर ऐसे एक कैटेगरी की बात मैं आपको करने वाला हूँ आपसे, जो कि उस तरह की वीडियोस बहुत कोई कमेंट कर रहा था दोस्तों। फाइनली आपकी कमेंट की वजह से मैंने इस तरह की वीडियोस लाने के लिए कोशिश किया और आप लोगों का कमेंट ये आ रहा था मेरी वीडियोस के नीचे दोस्तों, जो यहाँ पे जो अनबॉक्सिंग चैनल होती है वो कैसे ओपन किया जाती है और उससे कितना पैसा मिलते हैं, और आखिरकार अगर हम अनबॉक्सिंग चैनल ओपन करेंगे तो इसके लिए हमें क्या क्या चीज़ का रिकमेंड होगा, क्या क्या चीज़ पे ध्यान देना होगा, हम कैसे कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, सब कुछ इस वीडियोस के अंदर डिटेल्स में बताने वाला हूँ। देखिए मैं आपको बता दूँ, जो भी बड़े बड़े क्रिएटर है जो भी अनबॉक्सिंग वीडियोस बनाते हैं, जैसे कि माइक हो गया या फिर ट्राइपॉड हो गई, मोबाइल हो गया, लैपटॉप हो गई या फिर लाइट हो गई, जो जो बड़े बड़े चीज़ें तो वो तो अनबॉक्सिंग करती है, तो उनको कितना पैसा मिलता है। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला आपके लिए, और मैं आपको बता दूं इस वीडियो से आपको बहुत कुछ नॉलेज मिलने वाले है। तो देखिए शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखते रहिए। देखिए दोस्तों, पहली बात किया जाए तो जो वो बड़े बड़े क्रिएटर उस तरह की वीडियोस बनाता है अनबॉक्सिंग के रिलेटेड, पहले तो उनकी सारी वीडियो यहाँ पे स्पॉन्सरशिप होती है, सारी वीडियो यहाँ पे स्पॉन्सर होती है। तो उनके लिए देखिए ब्रांड उससे कांटेक्ट करती है तो उसको पैसा भी देते हैं, साथ साथ वो जो गैजेट रहती है वो मान लीजिए वो फ्री फोकट में दे रहे हैं, लेकिन उसके लिए काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे पैसा भी देते हैं, लाखों रुपये देते हैं। डिपेंड करता है उनकी सब्सक्राइबर कितना है और हर एक वीडियोस के अंदर पर डे व्यूज़ कितना आती है, तो वो भी यहाँ पे डिपेंड करते हैं। तो सवाल ये आ रहा था आखिरकार हम इस तरह की टेक वीडियो यानी कि जो भी अनबॉक्सिंग वाला वीडियोस है वो हम कैसे बना सकते हैं, मतलब कि वो चीज़ हमको मिलेगी कैसे। देखिए इसके लिए आपको करना है क्या, देखिए अमेजोन से आप यहाँ पे एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू इस तरह के अनबॉक्सिंग कर सकते हो। तो देखिए अगर आपकी चैनल छोटा होंगी तो आप जो जो बड़े बड़े कंपनी है या फिर मोबाइल की कंपनी या फिर जो भी यहाँ पे माइक हो गई है उस तरह की कंपनी पहले आपको कॉन्टैक्ट नहीं करेंगी, क्योंकि आपसे उनका ज़्यादा फायदा होने वाला है नहीं, तो आपसे कॉन्टैक्ट नहीं करेंगे। तो पहली बात आपको करना क्या है, देखिए अगर आप इस तरह से करना चाहते हो तो आप यहाँ पे अमेजोन की एफिलिएट अकाउंट बना के उससे अपने वीडियोस के अंदर लिंक डाल दे रहा है। उससे होगा कि आपने वो प्रोडक्ट भी बिकेंगी, तो अमेजोन से बहुत बार प्रोडक्ट को यहाँ पे ऑर्डर करके वीडियोस वगैरह बना के फिर आप यहाँ पे रिटर्न कर सकते। इसी प्रकार से इस प्रोडक्ट को आप यहाँ पे ऑर्डर करना, उसके बाद 2-3 दिन यूज वगैरह करके वीडियोस वगैरह बनाना, और उसके बाद 1 वीक के बाद आप इसको रिटर्न भी दे सकते हो। तो आप इस तरह से भी बना सकते हो, या फिर आप क्या काम कर सकते हो, अगर आपकी जान पहचान में कोई उस तरह की शॉप वगैरह होती है तो आप उस पर जाके वीडियोस बना सकते हो। जो भी मोबाइल वगैरह होती है उस पर जाके वीडियो बना सकते हो, या फिर जो भी माइक हो गया, बॉक्स हो गई है, मतलब कि जो जो रिक्वायरमेंट है, जो जो चीज़ ज़्यादा चलती है, वीडियो ज़्यादा चलती है, तो इस तरह से आप वीडियोस बना सकते हो। अगर आपकी यहाँ पे जान पहचान वाला कोई दुकान है तो इससे आप बना सकते हो। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया हो, देखिए स्टार्टिंग में तो आपको ज़्यादा मेहनत करना पड़ती है, क्योंकि गाइस अगर आप इस तरह की एफिलिएट मार्केटिंग से लिंक वगैरह डालेंगे अपने वीडियोस के नीचे, तो वो अगर प्रोडक्ट बिकेंगी तो इससे होगा क्या, आपकी भी यहाँ पे कमाई होंगी, साथ ही साथ जो जिसका लिंक आप यहाँ पे डाल रहे हो अमेजोन की उसको भी यहाँ पे कमाई होंगे। तो ये आप करना जब दोस्तों आपकी चैनल के अंदर सब्सक्राइबर ज़्यादा होगा, व्यूज़ भी ज़्यादा आएंगी, तो देखिए आपको बड़े बड़े जो ब्रांड है खुद आपसे कॉन्टैक्ट करेंगे, और उसी हिसाब से अगर सब्सक्राइबर ज़्यादा होते हैं तो फिर आप अनबॉक्सिंग के थ्रू लाख रुपये कमा सकते हो। और दोस्तों मैंने इसलिए थंबनेल के अंदर या फिर जो टाइटल के अंदर मैंने लिखा हो आप यहाँ पे लाख कमाओ अनबॉक्सिंग करके। तो दोस्तों देखिए जब यहाँ पे आपकी वैल्यू होगी, आपकी चैनल का यहाँ पे वैल्यू हो गया, चैनल यहाँ पे बड़ा होगी, तो बड़े बड़े ब्रांड भी आपसे कांटेक्ट करेंगे। लेकिन जो स्टार्टिंग होती है वो शुरुआत से छोटा ही होती है, क्योंकि अगर आपको अनबॉक्सिंग चैनल पे इंटरेस्ट है, अगर आप भी चाहते हो मैं भी इस तरह की गैजेट रिव्यू चैनल ओपन करना चाहता हूँ ताकि मुझे वो प्रोडक्ट भी मिले, पैसा भी मिले, और मुझे अच्छा खासा इस तरह की चीज़ पे इंटरेस्ट भी है, तो बहुत किसी का इंटरेस्ट भी होता है। तो दोस्तों मैंने इस वीडियोस के अंदर जो कुछ भी था मैंने सब कुछ बता दिया। तो दोस्तों होप करता हूँ ये वीडियो से जो कुछ भी मैंने आपको समझाने के लिए कोशिश किया आप समझ गए होंगे, और इस तरह से आप चैनल बड़ा होंगे तो यहाँ पे लाख रुपये कमा सकते हो। तो देखिए वीडियो कैसा लगा आपकी राय जरूर बताना। होप करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ।